एक खूबसूरत जादुई जंगल में जहां सूरज की सुनहरी किरणें हर चीज को रोशन करती थीं, बहुत सारे खुश बंदर रहते थे। वो सारा दिन खेलते रहते, एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर झूलते, बगैर किसी फिक्र के। लेकिन इनमें एक छोटा सा बंदर मैक्स भी रहता था। वो सबसे मुख्तलिफ था। जब बाकी बंदर खेलते, मैक्स हमेशा जंगल के सबसे ऊंचे दरख्त को देखता रहता। इस दरख्त की चोटी पर एक जादुई चीज थी, एक सुनहरा सेब जिसे हर कोई नामुमकिन समझता था। मैक्स का एक ख्वाब था। वो इस दरख्त पर चढ़कर सुनहरा सेब हासिल करना चाहता था। उसे यकीन था कि वो कर सकता है। हर रात सोने से पहले मैक्स अपने आप से कहता, एक दिन वो सुनहरा सेब मेरा होगा। एक दिन मैक्स ने अपना ख्वाब सबको बताने का फैसला किया। वो बहुत पुरजोश था। लेकिन हौसला अफजाई की जगह सबने उसका मजाक उड़ाया। वो इतना हंसे कि पूरे जंगल में गूंज उठी। रॉकी, सबसे बड़ा बंदर, मैक्स के बिल्कुल सामने आ गया। उसके अल्फाज कांटों की तरह चौंधते थे। तू सबसे ऊंचे दरख्त पर चढ़ेगा? अपने आप को देखा। तू यहाँ का सबसे छोटा। चीको भी मजाक में शामिल हो गया। वो मैक्स की नकल उतारने लगा कि वो कैसे गिरेगा। बोंगो ने भी मुंह भर कर कहा, छोड़ दे मैक्स, ख्वाब छोटे बंदरों के लिए नहीं होते। तीनों मिलकर हंसे। उनकी हंसी की आवाज पूरे जंगल में गूंजी, मैक्स के दिल को चीरती हुई। मैक्स मजीद बर्दाश्त ना कर सका। वो जितनी तेजी से हो सकता था भागा। आंसू उसके चेहरे पर बहते रहे। वो भागता रहा, यहाँ तक कि उसे जंगल में एक पुरसकून छुमी हुई जगह मिल गई, जहाँ कोई। मैक्स अकेला बैठकर रोया। शायद वो सब ठीक कहते हैं, उसने सोचा। शायद मैं बहुत छोटा हूँ। उसके अंदर एक छोटी सी आवाज सरगोशी कर रही थी, अगर वो सब ठीक कहते हैं तो? अगर तू वाकई इतना अच्छा नहीं है। घंटे गुजरते गए, सूरज आसमान में सफर करता रहा, लेकिन मैक्स हिला नहीं। वो अपने गम में खोया हुआ था। तभी एक साया मैक्स पर से गुजरा। उसने ऊपर देखा तो एक बूढ़ा दाना। बूढ़े आलू ने मैक्स को मेहरबान आंखों से देखा, ऐसी आंखें जो 100 सालों की दानाई रखती थीं। तुम क्यों रो रहे हो छोटे? आलू ने पूछा। उसकी आवाज गर्म कंबल की तरह नर्म और शफीक थी। मैक्स ने मेहरबान आलू को देखा और बताना शुरू किया। उसने अपने बड़े ख्वाब के बारे में बताया। उसने आलू को बताया कि सबने कैसे उसका मजाक उड़ाया, कैसे उन्होंने उसे छोटा और कमजोर कहा। शायद मुझे छोड़ देना चाहिए, मैक्स ने सरगोशी की। उसकी आवाज मुश्किल से सुनाई दे रही थी। शायद मेरा ख्वाब नामुमकिन है। बूढ़े आलू ने नरमी से मुस्कुराकर कहा, मैं तुम्हें एक राज बताता हूँ मैक्स, कामयाबी का राज। राज? मैक्स ने ऊपर देखा। पहली बार उसकी तजस्सुस उसके गम से ज्यादा मजबूत थी। कामयाबी सबसे बड़ा या सबसे मजबूत होने के बारे में नहीं है, आलू ने कहना शुरू किया। उसके अल्फाज जादू की तरह हवा में तैरने लगे। कामयाबी का असल राज है अपने ख्वाब पर तवज्जो मरकूज रखना और मुश्किल वक्त में मजबूत रहना। तवज्जो का मतलब है अपनी नजरें अपने ख्वाब पर रखना, कभी नजर ना हटाना, चाहे कुछ भी। ताकत का मतलब है जब जिंदगी के तूफान तुम्हें गिराने की कोशिश करें तो डटे रहना, झुकना, लेकिन कभी टूटना नहीं। और सबसे अहम दे, कभी हार ना मानना। 7 बार गिरो, 8वें बार उठो। मैक्स के अंदर कुछ बदल गया। आलू के अल्फाज ने उसके दिल में ताकत के बीज बो दिए थे। मैक्स ने अपने आंसू पूंछे और टोपी वापस पहन ली। इस बार ये मुख्तलिफ महसूस हुई। मैक्स सीधा खड़ा हो गया। वो मुख्तलिफ महसूस कर रहा था। वही छोटा बंदर, लेकिन शुक्रिया दाना आलू, शुक्रिया मुझ पर यकीन करने का। जब मैंने खुद पर यकीन करना छोड़ दिया था। आलू ने अपने पर फैलाए और कहा, याद रखो मैक्स, तुम्हें रोकने वाला सिर्फ तुम खुद हो। इन आखिरी अल्फाज के साथ
दाना आलू शाम के आसमान में उड़ गया, पीछे दानाई का तोहफा छोड़ गया। मैक्स चमकती हुई सफाई में अकेला खड़ा था, लेकिन अब वो अकेला महसूस नहीं कर रहा था, वो तैयार महसूस कर रहा था। अगली सुबह मैक्स सबसे पहले जागा। आज उसके नए सफर का पहला दिन था। मैक्स ने सूरज निकलते ही मिश्क शुरू की। उसने अपने छोटे जिस्म को आगे की सख्त मेहनत के लिए तैयार किया। इसने छोटे दरख्तों से शुरू किया, छाल पकड़ना सीखा, पैरों की जगह ढूंढी, शाख दर शाख ऊपर चढ़ा। वो गिरा कई बार, उसका जिस्म दर्द। 7 बार गिरो, 8 बार उठो। मैक्स ने अपने आप से सरगोशी की जब वो बार बार उठता रहा। दिन हफ्तों में बदले, हफ्ते महीनों में। हर रोज मैक्स पहले दिन से ज्यादा मेहनत करता। उसने बेल से बेल पर झूलना सीखा। वो पुल आपस करता रहा, यहाँ तक कि उसके बाजू जलने लगे। वो ताकत बनाता रहा जो अजीम चढ़ाई के लिए चाहिए थी। उसने शाखों पर दौड़ने की मुश्क की, यहाँ तक कि उसका तवाजुन कामिल हो गया। बगैर नीचे देखे दौड़ सकता था। दूसरे बंदरों ने देखना शुरू किया। मैक्स अब मुख्तलिफ था। वो अब वही छोटा बंदर नहीं रहा जिस पर वो हंसे थे। मैक्स ने दोबारा सबसे ऊंचे दरख्त को देखा। वही दरख्त, वही ख्वाब, लेकिन सूरज खास चमक के साथ तलू हुआ, जैसे पूरा जंगल। मैक्स हर कदम में मकसद लेकर जंगल में चला। उसने उसके लिए मिश्क की थी, वो उसके लिए तैयार था। पूरे जंगल से जानवर देखने आए, कुछ हिमायत के लिए आए, कुछ उसे नाकाम होते देखने, लेकिन सब आए। रॉकी, चीको और बोंगो भी वहाँ थे। वो अब भी हंस रहे थे, लेकिन उनकी आंखों में कुछ बदल गया था। मैक्स सबसे ऊंचे दरख्त की जड़ पर खड़ा हुआ। करीब से ये और भी बड़ा लगता था, लेकिन मैक्स ने आंखें बंद की और गहरी सांस ली। उसे आलू की हर बात याद थी। वो तैयार था। और फिर मैक्स ने चढ़ना शुरू किया। उसके छोटे हाथों ने छाल को इतनी ताकत से पकड़ा जो किसी को मालूम नहीं थी। ऊंचा और ऊंचा वो चढ़ता गया। हर हरकत कामिल थी, हर पकड़ मजबूत थी। इसकी मिश्क काम आ रही थी। नीचे से जानवर हैरत से देख रहे थे। मैक्स इतना ऊंचा चढ़ गया था जितना पहले कोई नहीं गया था। चढ़ाई आसान नहीं थी। मैक्स को नामुमकिन रुकावटों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसने दिमाग इस्तेमाल किया और रास्ता निकाल लिया। मैक्स थक रहा था, उसके बाजू दर्द कर रहे थे, जिस्म आराम मांग रहा था, लेकिन उसे याद था। अचानक एक शाख टूट गई। मैक्स गिरने लगा। हजूम चीख उठा, लेकिन मैक्स वहाँ लटका रहा। दिल जोर जोर से धड़क रहा था। गिरने ने उसे और मजबूत बना दिया। मैक्स अपने दिल में ऐसी आग लेकर चढ़ा जिसे कुछ भी बुझा नहीं सकता था। और फिर मैक्स ने देखा था सुनहरा सेब। वो वही था, चमकता हुआ, खूबसूरत। एक और हाथ बढ़ाओ, एक और खींचाओ। मैक्स के पास जितनी ताकत बची थी सब इस आखिरी चढ़ाई में लगा दी। और फिर मैक्स ने सुनहरा सेब पकड़ लिया। इसने कर दिखाया। दुनिया की चोटी पर मैक्स ने अपना सुनहरा साइब ऊंचा उठाया। खुशी के आंसू उसके गालों पर बह रहे। मैक्स आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरा, हर लम्हे का मजा लेते हुए। वो अब सिर्फ मैक्स नहीं रहा। जब मैक्स जमीन पर उतरा, वो 3 बंदर जिन्होंने उसका मजाक उड़ाया था आगे आए, लेकिन उन्होंने मैक्स से माफी मांगी। बोंगो ने मैक्स की टोपी भी वापस की जो चढ़ाई में गिर गई थी। मैक्स ने मुस्कुराकर माफ कर दिया। मैक्स ने अपनी टोपी वापस पहन ली। अब वो मुकम्मल था, वही छोटा बंदर, लेकिन अब एक चैंपियन जिसने। मैक्स ने सबको मुखातिब किया। उसने राज बताया था, तवज्जो मरकूज रखो, मजबूत रहो और कभी हार ना मानो। मैक्स की कहानी याद रखो मेरे दोस्त। चाहे तुम कितने ही छोटे हो, चाहे तुम्हारा ख्वाब कितना ही बड़ा हो।